दोस्तों ये बुढ़ा आदमी इस रास्ते से मटके में दूध को ले जा रहा होता है। तभी ये हरामी आदमी चुपके से मटके में गुलेल से छेद कर देता है और इस बुढ़ा आदमी को भनक तक नहीं लगता है। फिर ये आदमी अपने खटाल के पास आ जाता है। तब ये लड़का कहता है कि मालिक मैंने सभी भैंसों का दूध निचोड़ लिया है। तब ये आदमी कहता है कि अब हम इस 5 किलो दूध को बनाएंगे। 10 किलो और दूध में पानी को मिलाने लगता है। तब ये लड़का कहता है कि लेकिन इतना सारा दूध हमसे खरीदेगा कौन। तब ये आदमी कहता है कि आज हमारा दूध डबल रेट में बिकने वाला है, बस तू देखता जा। इधर ये बुढ़ा आदमी दूध देने आता है। तब ये आदमी कहता है कि चाचा तुझे पता है ना कि कल ईद है, इसलिए आज 2 किलो दूध देना। तब ये बुढ़ा आदमी कहता है कि हाँ हाँ पता है मुझे। और जैसे ही दूध देने जाता है तो दूध नहीं होता है। तब ये बुढ़ा आदमी कहता है कि मेरा दूध कहाँ गया। तब ये आदमी कहता है कि जो भी हो जाए चाचा, लेकिन मुझे आज दूध चाहिए तो चाहिए। और अब आगे इस बुढ़े आदमी के साथ जो हुआ उसे देखने से पहले भोलेनाथ का नाम लेकर इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर लिखना। फिर ये आदमी इन लोगों को दूध डबल दामों में बेच रहा था। तभी ये लड़का आकर कहता है कि मालिक हमारी सारी भैंसें मर गई।